وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تمام تعريف الله واحد کے لیے لائق و زیبا ہے بعده صلاة و سلام نازل ہو آقا نامدار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بیش بہا بے شمار حمد و صلاة کے بعد میرے بھائی اور دوستو آج کا یہ درس جیسا کہ پہلے اعلان ہو چکا ہے کرونا وائرس یا یہ وبا یہ بیماری یہ بلا اور اس کے مقابلے میں مسلمانوں کا ایمان والوں کا کردار کیا ہونا چاہیے رد عمل کیا ہونا چاہیے ان کا اس کے سلسلے میں ہمارا عقیدہ کیسا ہونا چاہیے ہمارا عمل کیسا ہونا چاہیے اس کے تعلق سے انشاءاللہ چند باتیں عرض کی جائیں گی اللہ سے توفیق مانگتے ہوئے کہ پروردگار ہمیں حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے سب سے پہلی بات سب سے پہلا نقطہ جو اس تعلق سے ہمیں سمجھنا چاہیے اور ہم سب کو یہ جان لینا چاہیے کہ جتنی بھی چیزیں اس دنیا کے اندر اس کائنات کے اندر جتنے بھی حادثات رونما ہوتے ہیں جتنی بھی چیزیں پیدا ہوتی ہیں ظاہر ہوتی ہیں وہ سب اللہ رب العالمین کی مشیت ارادے آپ کی قدرت اللہ کی قدرت اور اس کی تقدیر اس کے علم سے ہی رونما ہوتی ہیں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے دنیا کے اندر جو بغیر اللہ کے علم کے بغیر اللہ کی مشیت کے بغیر اللہ کی چاہت کے بغیر اللہ کی تقدیر کے رونما ہو یہ ہم مسلمانوں کا عقیدہ جذری عقیدہ ہے بنیادی عقیدہ ہے ہمارے دل کے اندر اس کے سلسلے میں ذرہ برابر بھی کبھی بھی کسی موڑ پر کوئی شک شبہ نہیں پیدا ہونا چاہیے کہ ایک پتا بھی اگر ایک درخت کا گرتا ہے تو اللہ رب العالمین کی مشیت سے گرتا ہے اور اللہ رب العالمین کے علم میں وہ چیز ہوتی ہے چھوٹا ہو واقعہ بڑا ہو واقعہ ہمارے سامنے وہ واقعہ ظاہر ہو ہم بھی سمجھتے ہوں دیکھتے ہوں سنتے ہوں یا کہ نہیں جو کچھ بھی ہے ہمارا ایمان ہے کہ اس کائنات کے ذرے ذرے پر رب العالمین کی نظر ہے اور ذرہ ذرہ اللہ رب العالمین کے علم میں ہے
اور کوئی بھی چیز رب العالمین کی قدر سے باہر نہیں ہے. کتاب مبین کے اندر، لوح محفوظ کے اندر سب کچھ موجود ہے، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، فرمایا ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر. جو کچھ بھی تم کو پہنچتا ہے، چھوٹی بات بڑی بات، جو نعمت ملتی ہے، جو پریشانی لاحق ہوتی ہے، سب کچھ اللہ کی کتاب میں موجود ہے. من قبل ان نبرأها، وجود میں آنے سے پہلے کہ فلاں وقت فلاں جگہ فلاں حالات کے اندر یہ چیز پیدا ہوگی، یہ حالات پیدا ہوں گے، یہ واقعہ رونما ہوگا، یہ حادثہ ہوگا، سب کچھ اللہ رب العالمین کی تقدیر کے اندر موجود ہے، اللہ کے علم میں موجود ہے، اس کی تقدیر سے باہر کچھ بھی نہیں. اور اس کے بعد دوسری بات جو ہمیں سمجھنا ہے، یہ چند عمومی باتیں میں بطور اصول بتا رہا ہوں کہ جو ہمیں اس دنیا کے اندر رونما ہونے والے واقعات کے تئیں ہمارے اندر یہ عقیدہ پیدا ہونا چاہیے، عقیدہ موجود ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین نے ایک جگہ فرمایا وما نرسل بالآیات الا تخویفا، اس سرزمین کے اندر کوئی بھی نشانی جب اللہ رونما فرماتا ہے تو اس کے پیچھے اللہ کا مقصد کیا ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کی مشیت کیا ہوتی ہے، کہ اللہ کے بندے اللہ سے ڈرنے لگ جائیں اور اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ کی طرف بھاگیں، اللہ کی طرف دوڑ پڑیں، اللہ سے توبہ کریں، اپنا محاسبہ کریں، اپنے اعمال کا جائزہ لیں. ان کے اعمال میں اگر کسی طرح کی کوتاہی اور کمی پائی جاتی ہے تو اس کو ختم کریں. عقیدے کی کمی ہے، اعمال کی کمی ہے، اخلاق کی کمی ہے، معاملات کی کمی ہے، عزت و آبرو کی حفاظت کی کمی ہے، جس طرح کی بھی کمی ہے، ہمیں اللہ رب العالمین کی طرف سے جب کوئی نشانی ظاہر ہو تو اس نشانی کو اپنے لیے نشانی عبرت سمجھنا چاہیے، عبرت کا سامان سمجھنا چاہیے، درس سمجھنا چاہیے، سبق سمجھنا چاہیے، اور اللہ کی طرف سے یہ دعوت سمجھنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے ہمیں اپنی طرف بلا رہا ہے، ورنہ اللہ کو ہم سے کوئی غرض نہیں ہے، اللہ ہمارا محتاج نہیں ہے، نہ ہماری عبادتوں کا محتاج ہے، ہم اللہ کے محتاج ہیں، ہم اللہ کے محتاج ہیں. تو اللہ رب العالمین جتنی بھی نشانیاں زمین کے اندر اتارتا ہے، اللہ رب العالمین کا مقصد کیا ہوتا ہے میرے بھائی اور دوستو؟ کہ بندے ڈر جائیں اور بندے اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کریں. اللہ رب العالمین نے ایک جگہ ارشاد فرمایا جہاں پر یہ وما نرسل بالآیات الا تخفیفا کی بات ہے، یہ آیت کا آخری ٹکڑا ہے اور شروع کا ٹکڑا ہے، وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان كذب بها الاولون واتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآیات الا تخفیفا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی لوگ نشانیوں کا طلب کرتے تھے، یہ کر دو یہ کر دو، آپ اگر سچے نبی ہیں تو یہ دکھا دیں یہ کر دیں. تو کچھ چیزیں تو اللہ رب العالمین نے اپنی حکمت سے دکھائی بھی، لیکن بڑی نشانیاں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ نازل کر سکتا ہوں بڑی نشانیاں، اللہ کی قدرت سے کوئی بعید چیز نہیں ہے. لیکن پچھلی امتوں میں دیکھا یہ گیا ہے کہ ان قوموں نے اپنے نبی سے نشانیوں کا مطالبہ کیا، لیکن جب نشانیاں اللہ رب العالمین نے بھیج دی تو ان نشانیوں کی تکذیب کی انہوں نے، جھٹلا دیا انہوں نے. پھر نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے جب نشانی دی تھی تو ساتھ میں یہ وعید بھی دی تھی کہ یہ نشانی دے رہا ہوں، اب اس نشانی کے بعد تمہیں کوئی اور مہلت نہیں دی جائے گی، کوئی اور مہلت نہیں دی جائے گی. اب یہ نشانی اللہ رب العالمین کی قدرت کی بہت بڑی دلیل تمہارے سامنے آ گئی ہے، نبی کی صداقت کی نشانی تمہارے پاس آ گئی ہے، اب اگر پھر بھی جھٹلا دیا تو اب تمہارے لیے ہلاکت ہے. اللہ رب العالمین کی رحمت دیکھیے ہماری اس امت پر، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم،
हम भेज सकते हैं निशानी, लेकिन फिर उस निशानी को अगर आपकी कौम ने झुटला दिया तो जो पहली कौमों का अंजाम हुआ है वही आपकी कौम का, आपकी उम्मत का भी अंजाम हो सकता है। मैं नहीं चाहता हूं कि आपकी कौम के साथ वही अंजाम हो जो पिछली उम्मतों के साथ हो चुका है, इसलिए मैं नहीं भेज रहा हूं। फरमाया वमा नुरसिलु बिल आयाति इल्ला तख्वीफा, क्या मतलब है इसका? उलमा ने मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दुनिया के अंदर बतौर निशानी जो भी चीज़, जलजले, आतिश फिशां, आतिश जदगी, सैलाब, सुनामी, इस तरह की वबाएं, बलाएं और माल और नफ्स, औलाद, इनके अंदर नफ्स, कसाद बाजारी, बहुत सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी कुदरत से, अपनी मशीयत से, अपनी हिकमत से बंदों के ऊपर नाजिल फरमाता है कि बंदे डर जाएं और अल्लाह की तरफ रुजू करें। बहुत सारे लोग यहाँ इस नुक्ते पे, मेरे भाई और दोस्तों, हत्ता कि बाज़ उलमा और मशाइख को भी मैंने सुना इस यानी कोरोना की ये वबा के आगाज़ में कि इसको हमें अजाब का नाम नहीं देना चाहिए, इसको हमें, ये तो अल्लाह की तकदीर है, ये तो अल्लाह की मशीयत है, तकदीर है, इससे लोगों को डरा कर उनको नाउम्मीदी के अंदर मुब्तला नहीं करना चाहिए। मेरे भाई और दोस्तों, जैसे मैंने पहले बताया, ये पहला नुक्ता कि जितनी चीज़ें भी दुनिया के अंदर रोनुमा होती हैं, इस कायनात के अंदर रोनुमा होती हैं, अल्लाह की तकदीर से कोई चीज़ बाहर नहीं, अल्लाह के इल्म से कोई चीज़ बाहर नहीं, लेकिन हर चीज का अपना मकसद होता है। अल्लाह ने नबियों को भेजा, अल्लाह ने उनके साथ मुजजात दिए, अल्लाह ने उनको निशानियां देकर भेजा, कितनी कौमों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हलाक बर्बाद किया। तो दरअसल ये खौफ दिलाने का मतलब ये नहीं है कि हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन से नाउम्मीद हो जाना चाहिए, नहीं, बल्कि अल्लाह से हमारी उम्मीद हमारी जिंदगी की आखिरी सांस तक बाकी रहना चाहिए। नाउम्मीद नहीं, और इसके अंदर ये जो डराने का अमल है, इसके अंदर नाउम्मीदी का कोई पहलू भी नहीं है। अल्लाह से डरने का, कहते हैं दुनिया में जब बंदा किसी चीज़ से डरता है तो उस चीज़ से दूर भागता है, लेकिन अल्लाह की एक खूबी है कि जब बंदा अल्लाह से डरता है तो अल्लाह की तरफ भागता है। कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फ़फ़िर्रू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ भागो। कहाँ भागो? यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुर्बत अख्तियार करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ भागो। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिन चीज़ों के करने का हुक्म दे रहा है उन चीज़ों को अमल करके, जिन चीज़ों से रुकने का हुक्म दे रहा है उन चीज़ों से रुक करके, अपने रब को राज़ी करके, अपने रब को खुश करके, उसके अजाब से भागो उसकी रहमत की तरफ। यह है मकसद। नाउम्मीद करना किसी को, नाउम्मीदी दिलाना किसी को, ये मकसद नहीं होता है। और मेरे भाई और दोस्तों, दूसरी चीज़ में यहाँ बुनियादी एक बता दूं कि आज हम चाहे मुसलमान हों और चाहे किसी और मज़हब और दीन के मानने वाले हों और चाहे दहरिया हों, अफसोस की बात यह है कि सारे लोगों के सामने यही एक बड़ा मसला है कि ये तो यानी ये कायनात में ऐसा एक कायनात का सिस्टम है, मैकेनिज्म है ये कि ऐसा ऐसा होता है तो जलजला आ जाता है, ऐसा ऐसा होता है तो सुनामी आ जाती है, ऐसा ऐसा होता है तो सैलाब आ जाता है, इस वजह से आग लग जाती है, इस वजह से आतिश फिशां फटता है। ये तो एक कौनी कौनी निशानियां हैं, यानी कायनात के मैकेनिज्म से ये पैदा होने वाली चीज़ें हैं। इसमें कुदरत की क्या बात है और इसमें हमारे लिए निशानी की क्या बात है? आपको बता दूं मैं मेरे भाई और दोस्तों, ये हम और जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते हैं उनकी बात नहीं करते हैं, लेकिन ईमान वाले अगर यही सोच रखते हैं और यही अकीदा उनके अंदर है और यही फिक्र है तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने बहुत बड़ी दीदा दिलेरी है, बहुत बड़ी यानी नामसऊद जुरअत है, नापसंदीदा जुरात है अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने। आप गौर कीजिए, नबियों की जो कहानियां बताई गई हैं, जो किस्से कुरान करीम के अंदर आए हैं और उन किस्सों के अंदर
पिछली कौमों की हलाकतों के जो असबाब बयान किए गए हैं, क्या मकसद है उसका? वो निशानियां इसीलिए तो बयान की गई हैं कि हम इबरत पकड़े उससे। उन्होंने अल्लाह की इताअत की तो उनका अंजाम ऐसा हुआ, उन्होंने अल्लाह की अताअत व फरमा बरदारी नहीं की बल्कि मासियत किया तो उनका अंजाम ऐसा हुआ। अब आप सोचिए नूह अलैहिस्सलाम के कौम को किस तरह से, किस चीज से हला किया गया था? सैलाब नहीं आया था? फिर अगर आज सैलाब आए और कोई मुसलमान आदमी कहे कि ये अल्लाह की नाराजगी की अलामत है, अल्लाह अपने बंदों को डराना चाहता है, तो क्या गलत है ये? और दूसरा बंदा अगर कहता है अरे भाई बारिश ज्यादा हो गई, सैलाब आ गया, इसमें अल्लाह की क्या बात है और अल्लाह के डराने का बात? बारिश किसकी वजह से हुई? बारिश किसकी कुदरत से हुई? बारिश किसके हुक्म से हुई? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि मदीना में जलजला आया उनके जमाने में, तो उन्होंने मदीना के लोगों को खिताब करके कहा, आए लोगों, मदीना के लोगों, बड़ी जल्दी तुम लोगों में तगयुर आ गया, बड़ी जल्दी तुम लोगों में तब्दीली आ गई, बड़ी जल्दी तुम लोगों ने नई नई बातें दीन के अंदर गढ़ ली, बहुत जल्दी तुम लोग बददीन हो गए, ये देखो जलजला आ गया, अल्लाह की नाराजगी का मजहर। अगर दोबारा जलजला आया तो इस मदीना में मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूंगा। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि कूफा की जरजमीन में एक बार जलजला आया तो उन्होंने लोगों को खिताब किया कि ए लोगो, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें एताब कर रहा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें चेतावनी दे रहा है, तुम्हें तंबीह कर रहा है, तो तुम मुतनब्बे हो जाओ, तुम होशियार हो जाओ, तुम अल्लाह की तरफ वापस आ जाओ, तुम अल्लाह की तरफ रुजू करो, अल्लाह का तकर्रुब इख्तियार करो, अल्लाह को राजी करने की कोशिश करो। तो ये सहाबे किराम की फहम है, ये उनकी सोच है, हमारी सोच उनसे अलग कैसे हो गई और क्यों हो गई और किस बुनियाद पर हुई? मेरे भाई और दोस्तों, ये जो जिन्नी शैतान है और जो इंसान नुमा शैतान है, ये उन लोगों ने हमारे अकीदे के अंदर खराबी पैदा करने के लिए हमारे रुख को सही डायरेक्शन से अल्लाह की तरफ से हमारे रुख को हटाकर गैरुल्लाह की तरफ कर देना, ये वो वजह है कि हम इस तरह की चीजों को, और बारहा मैंने सुना है, एक बार की बात नहीं है, जब भी ऐसा किसी दुनिया के अंदर कोई तूफान, कोई सैलाब, कोई वो आता है, तो जो तबसरा निगार होते हैं, जो मुहल्लिलीन अरबी में तजजिया निगार जो होते हैं, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, इस तरह से। और अगर कोई इन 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 वाकयात से और इन हादसात से अगर सबक लेकर, सबक हासिल करके अल्लाह के बंदों तक ये दुरूस, ये सबक, ये इबरत, ये यानी पहुंचाना चाहता है, ये अल्लाह का पैगाम, नहीं नहीं नहीं, इसमें क्या बात है, इसमें नसीहत की क्या बात है? तो ये मेरे भाइयों, ये सोच, ये लादीनी सोच है, जिसको अल्लाह पर ईमान ना हो, ये उस बंदे की सोच है जो कहते हैं दुनिया इसी तरह चल रही है, अपने सिस्टम से चल रही है, इसको चलाने वाला कोई नहीं। हमारा ईमान है कि इसको चलाने वाला अल्लाह है, तो इसके अंदर जो कोई भी हादसा रोनुमा होता है, उसका रोनुमा करने वाला भी अल्लाह है, और इस वाकये, इस हादसे के पीछे अल्लाह रब्बुल आलमीन के मकासिद हैं। और क्या मकासिद हैं? हम अपनी तरफ से नहीं बोल रहे हैं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है, वमा नुरसिलु बिल आयाति इल्ला तख्वीफा, हम इन निशानियों को अपने बंदों को डराने के लिए भेजते हैं। तो ये है मकसद, ये है मकसद, और हमें इसी जाविये के अंदर तमाम वाकयात को फिट करके सोचना चाहिए, इसी दायरे के अंदर। सहाबे किराम के बारे में आता है कि अगर उनको जमीन में चलते हुए किसी पत्थर का ठोकर लग जाती थी, तो वो अपने अमल का जायजा लेने लगते थे कि जरूर हमसे कोई गलती हुई है कि ये ठोकर हमको मिली है, और हम ऐसे ख्वाब गफलत में सोए हैं कि दुनिया उलट पलट हो जाए, लेकिन हम कहते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, वो हमारे लिए नहीं है, वो दूसरों के लिए है। नहीं मेरे भाई और दोस्तों, ये हमारे दिल पे एक तरह से, यानी हमारे दिल को जो गफलत में पहले से मुब्तला है, उसको मजीद गफलत में डालने वाली बात है कि नहीं तुम जागो नहीं, सोए हो तो सोए ही रहो। और दूसरी बात, इससे अहम जो बात मैं कहने जा रहा हूं मेरे भाई और दोस्तों, इसी तनाजुर में, कि ये चीजें, इनको हमें
अपने करतूतों का नतीजा समझना चाहिए, और ये हमारी बात नहीं, किसी आलिम की बात नहीं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के अपने कई फरामीन के अंदर, कई आयतों के अंदर ये चीज़ मौजूद है कि दुनिया में बंदे को जो भी मुसीबत लाहिक होती है वो मुसीबत उस बंदे के अपने करतूत के वजह से, करतूत की वजह से लाहिक होती है। कई आयतें मैं इस सिलसिले में आपके सामने भी रखूंगा इंशाल्लाह, आप देखिए सोचिए। और जो ये बात कहते हैं कि नहीं ये तो यानी ये कौनी चीज़ें हैं और ये इसमें इबरत की या सबक की या हमारे अमाल का कोई अमल दखल नहीं है, तो दूसरी बात जो हमें जान लेना चाहिए वो यही कि इस तरह के हादसात रोनुमा होते हैं बंदों के अमाल के पादाश में। लेकिन मकसद यहां भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का यही है कि बंदे बदअमल हो गए हैं, बंदे गाफिल हो गए हैं, उन्हें जगाने का सामान है, उन्हें होशियार करने का सामान है, उन्हें तंबीह करने का सामान है, उनके लिए तज़कीर है कि ताकि वो अल्लाह की तरफ दोबारा वापस आ जाएं। और जो आयत मैंने आपके सामने खुतबे हम्द सलात के बाद पढ़ी थी, उस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात को साफ साफ तौर पर फरमाया है, किसी तरह की पोशीदगी नहीं, किसी तरह की पेचीदगी नहीं, फरमाया ज़हर अल-फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदिन्नास। बर बहर, खुश्की और समंदर, सब जगह फसाद बरपा हो गया है, किसी तरह की भी फसाद, किसी तरह की बदनज़मी, किसी तरह की परेशानी, तूफान, सुनामी, सैलाब, कुछ भी। अभी सुभान अल्लाह, यानी वक्त की मुनासिबत से अभी अमेरिका के अंदर शायद वहाँ पर आग लगी हुई है, कितने कितने दिनों से बुझाने वाले उसको बुझाने में लगे हुए हैं लेकिन नाकाम है, सुभान अल्लाह। एक पॉइंट इन इन यानी निशानियों के अंदर ये भी है कि मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत ताकत बेपनाह है, कोई भी उसका मुकाबला नहीं कर सकता, कोई भी उसको आजिज नहीं कर सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने मामले पे गालिब है, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो चाहता है करने पर कादिर है, ताकत रखता है, और कोई भी बंदा उसको पीछे नहीं कर सकता, कोई बंदा उसको हरा नहीं सकता, कोई बंदा उससे बच नहीं सकता अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे उसको मुब्तला करना। तो ज़हर अल-फसाद फिल बर वल बहर, क्यों, किस वजह से, बीमा कसबत अयदिन्नास, लोगों के अपने हाथों की कमाई से। यहीं पे बात खत्म नहीं हुई, आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाया लियुज़ीक़हुम बअदल्लज़ी अमिलू। हाँ, उन्होंने गुनाह तो बहुत किए हैं, बहुत किए हैं, बीमा कसबत अयदिन्नास, ये यानी उन्होंने बदामालियों का एक तूफान मचा रखा है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके सारे बुरे आमाल का बदला नहीं दे रहा है। लियुज़ीक़हुम बअदल्लज़ी अमिलू, उनके बाज बुराइयों का, बाज बदामालियों का मजा चखा दे, फिर क्या होगा, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि वो वापस आ जाए, गफलत के रास्ते पर बहुत दूर ना जाए, वापस आ जाए, ये है मकसद। अब बताइए इस आयत को, अगर इस दर्स के अंदर और इस मौजू के अंदर सिर्फ और सिर्फ यही एक आयत बयान कर दी जाए तो मौजू की वजाहत के लिए काफी है मेरे भाई और दोस्तों। ज़हर अल-फसाद फिल बर वल बहर, क्यों, बिमा कसबत अयदिन्नास, और मकसद लियुज़ीक़हुम बअदल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। अल्लाह हमसे क्या चाहता है कि हम अल्लाह की तरफ वापस आ जाए, यही ना। अब अगर कोई बंदा इस तरह की निशानियों को लेकर इनसे दुरूस, इबर, नसीहतें लेकर अल्लाह के बंदों को याद दहानी कराना चाहता है, ऐ अल्लाह के बंदों, देखो इस तरह की परेशानी आई है हमारे तुम्हारे अपने करतूतों के नतीजे में, अल्लाह हमसे क्या चाहता है, सिर्फ सजा नहीं देना चाहता है, अल्लाह हमको याद रखें, याद रखें,
कि अल्लाह सिर्फ हमको सजा नहीं देना चाहता है। यकीनन जो इसमें मुब्तला होके चले जाते हैं अल्लाह के यहाँ रुस्सत हो जाते हैं इस दुनिया से, उनका मामला अलग है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन बाकी लोगों को इसके जरिए नसीहत देना चाहता है। लअल्लहुम यरजिऊन का बहुत बड़ा मकसद है अल्लाह रब्बुल आलमीन का, कि अल्लाह हमें क्या करना चाहता है, अपनी तरफ वापस बुलाना चाहता है। अल्लाह कुछ भी पेश करके, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास फौज की कमी नहीं है, वलिल्लाहि जुनूदु समावाति वल अर्ध वमा यअलमु जुनूदा रब्बिका इल्ला हु। अल्लाह रब्बुल आलमीन, आप देखिए पानी कितनी जरूरी चीज है, हवा कितनी जरूरी चीज है, इसी पानी को जब अल्लाह चाहता है जब हमारे लिए मुसीबत का सामान बना देता है, इसी हवा को जब चाहता है जब तूफान में तब्दील कर देता है, और हवा और पानी मिलकर के सुनामी बन जाता है तो एक तूफान, एक बड़ा तूफान हो जाता है, सुभानअल्लाह। तो कुछ भी हो, लेकिन उसके पीछे हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस बताए हुए मकसद को तलाश करना चाहिए और हमको इससे नसीहत हासिल करनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर बादल देखते थे, बारिश जब तक नहीं आ जाती थी, आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का फरमान है कि आप बेचैन हो जाते थे, बेचैन हो जाते थे। क्यों? कहते थे आखिर पिछली कौमों पर यही बादल तो आए थे जो अजाब बन गए थे बाद में। तो मेरे भाई और दोस्तों, हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मामून नहीं रहना चाहिए। हाँ, अपने रब को राजी करने के जितने जतन कर सकते हैं उतने करने चाहिए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ سُبْحَانَ اللَّهِ। आप सबको मालूम है बड़ा आजाब कहाँ है? बड़ा आजाब कब्र में। और किसी भाई? आखिरत। कब्र आखिरत के मनाजिल में से एक मंजिल है, पहली मंजिल है, ठीक है, लेकिन असल अजाब जो है, बड़ा अजाब, वो जहन्नम का अजाब है। लेकिन दुनिया में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अजाब भेजता है, ये परेशानी है, ये अजाब ही है ना। अजाब मतलब तकलीफ की चीज, जिससे बंदा तकलीफ महसूस करे, ये अजाब है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से। अल्लाह ने फरमाया कि हम लोगों को छोटा अजाब चखाएंगे बड़े अजाब से पहले। सुभान अल्लाह, कितनी वाज़े बात है, फिर भी बहुत सारे लोगों को क्यों बात समझ में नहीं आती, बड़ी हैरत की बात होती है। फरमाया हम छोटा अजाब लोगों को चखाएंगे बड़े अजाब से पहले, लअल्लहुम यरजिऊन। हो सकता है अल्लाह रब्बुल आलमीन रहीम है, करीम है, अपने बंदों पे बड़ा शफीक है, अल्लाह नहीं चाहता कि लोग जहन्नम में जाएं। उनको वक्तन फवक्तन, मरहला ब मरहला उनको ठोकर देता है, उनको होशियार करता है। वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तन्फ़उल मुमिनीन, मोमिन बंदों के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन इन चीज़ों के अंदर तज़कीर बनाकर भेजता है, लअल्लहुम यरजिऊन। और दूसरी आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, वलौ युआखिदुल्लाहु अन्नास बिमा कसबू मा तरक अला ज़हरिहा मिन दाब्बा वलकिन युअख्खिरुहुम इला अजलिन मुसम्मा فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا। इसके अंदर वही बात जो इससे पहले बयान की गई है कि लियुदीकहुम बाद अल्लज़ी अमिलू, यहाँ पर उस चीज़ को ज़रा और वाज़ह अंदाज में बयान फरमाया। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदों के अगर सारे आमाल पर सजा देने पे आ जाए, यानी हम जैसे बुराई करें अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी सजा हमको दे दे, तो अल्लाह फरमाते हैं मा तरक अला ज़हरिहा मिन दाब्बा, इस जमीन पर कोई चौपाया बचेगा ही नहीं, कोई जानदार बचेगा ही नहीं। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन, एक बंदे क्या है, बंदे की खासियत है गुनाहों पे गुनाह करते जाता है, गुनाहों पे गुनाह करते जाता है, अभी ये उसके बाद ये उसके बाद ये उसके बाद, अब हर गुनाह पर अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन सजा देने पर आ जाए तो फिर कौन निजात पाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साफ फरमाया वलाकिन युअख्खिरुहुम इला अजलिन मुसम्मा, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या करता है, करता है एक मुतय्यन वक्त तक उनको ढील देता है, छोड़ देता है,
متاخر کر دیتا ہے, دیر کرتا ہے اللہ رب العالمین سزا دینے میں, پھر اگر چاہتا ہے تو دنیا میں سزا دیتا ہے, نہیں تو پھر اگر بندہ انہی برائیوں پر مر جائے تو آخرت میں. شرک و کفر پر مغفرت کی امید نہیں, گناہوں پر اللہ رب العالمین کی مشیت کے اندر وہ گناہ داخل ہے, جس کو چاہے بخش دے اور جس کو چاہے سزا دے. تو فرمایا فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا, جب بندوں کا اجل آ جاتا ہے, وہ وقت متعین, وقت مقرر آ جاتا ہے, اللہ رب العالمین اپنے بندوں کے بارے میں سب سے زیادہ جاننے والا, علیم ہے, خبیر ہے, بصیر ہے. یہاں پر بصیر کا لفظ کہ اللہ رب العالمین بندوں کے اعمال کو دیکھ رہا ہے, اسے اس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, اس سے کوئی چیز ڈھکی ہوئی نہیں ہے. اور سنیے, جس کے اندر اور وضاحت کے ساتھ یہ بات بیان کی گئی ہے کہ یہ جو نشانیاں ہیں وہ نشانیاں کتنی طرح کی ہو سکتی ہیں, چند مثالیں یہاں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا. چند مثالیں, ہماری جان پہ بھی بن آ سکتی ہے, ہمارے مال کو نقصان پہنچ سکتا ہے, اور کسی طرح سے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, اور یقیناً ہم تم کو آزمائیں گے, ہم تم کو آزمائیں گے کس چیز سے, بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, کچھ خوف میں مبتلا کر کے, وَالْجُوعِ, بھوک میں مبتلا کر کے, وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ, مالوں کے اندر کمی پیدا کر کے, وَالْأَنفُسِ, جانوں پہ مصیبت لا کے, والثمرات, اور پھلوں پہ وبائیں اور اس طرح کی بیماریاں بھیج کر. سبحان اللہ, کتنی باتیں اللہ رب العالمین نے یہاں ذکر کر دی. اب اگر ہم یہ کرونا کی بات کو یہاں مثال کے طور پر لیتے ہیں تو یہ اللہ رب العالمین کی, اس سے قطع نظر کہ کہاں سے یہ شروع ہوا, کس نے شروع کیا, لیبرٹری میں بنایا, اللہ رب العالمین کی تخلیق سے قدرتی طور پر بنا, اس سے قطع نظر. لیکن آج پوری دنیا اس کے سامنے بے بس نظر آتی ہے, کسی نہ کسی شکل میں ان کی بے بسی کا اظہار ہو ہی جاتا ہے کہ کون سی چیز ہے, کتنی بڑی چیز ہے, اتنی بڑی چیز ہے کہ لوگ ان آنکھوں سے ایسے ہی بغیر جدید آلات کو استعمال کیے ہوئے اس کو دیکھ بھی نہیں سکتے, یہ اتنی چھوٹی چیز ہے, پھر بھی پوری دنیا کے لوگ, پوری دنیا کے لوگ, بڑی سے بڑی حکومتیں اور چھوٹے سے چھوٹا انسان بے بس نظر آتا ہے, جانیں بھی, مال بھی. سبحان اللہ, دیکھیں, یعنی میں سمجھتا ہوں اس ایک سال کے اندر پورے دنیا کا اقتصاد کم از کم دو چار سال پیچھے جا چکا ہے, کم از کم. اللہ رب العالمین کی اس آیت, اس فرمان کے کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اگر اس چیز کا تجزیہ کرنا چاہتے ہیں تو کیا تجزیہ کرنا مشکل بات ہے؟ کوئی مشکل نہیں ہے, یہ اللہ رب العالمین کی آزمائش ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اب یہاں آپ کو توجہ دینے کی ہے میرے بھائی اور دوست, جو پیغام میں پہنچانا چاہتا تھا اللہ رب العالمین نے خود یہاں پر اسی آیت کے اندر ذکر کر دیا ہے. ہم مسلمانوں کا کردار ابھی اس کے سامنے, اس کے تئیں, اور اسی طرح سے میں نے یہ ابھی تک کا اتنا مقدمہ جو باندھا وہ صرف اس لیے کہ آپ کو اس طرح کے حادثات کے سلسلے میں ایک اصولی اور بنیادی بات بتلا دوں کہ یہ نہیں, اس طرح کی کوئی بھی بات ہو, اس طرح کا کوئی بھی حادثہ ہو, اس طرح کی کوئی بھی اللہ کی نشانی ہو, اس کی قدرت کی نشانی ہو, کوئی بھی ایسا معاملہ ہو, تو ان سب کے پیش نظر ہم کو کیا, ہمارا رول کیا ہونا چاہیے, ہمارا کردار کیا ہونا چاہیے, ہماری سوچ کیا ہونی چاہیے, ہماری فکر کیا ہونی چاہیے, ہمارا عقیدہ کیا ہونا چاہیے, ہمارا عمل کیا ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین فرمایا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. یہ مصیبت کی بات تو ہے یقیناً, یہ ہمارے لیے ایک کوئی آرام دہ معاملہ ہے. کتنے پوری دنیا کے لوگ ابھی تک کس پریشانی کے اندر مبتلا ہیں,
अभी तक परेशानी से मुकम्मल छुटकारा नहीं मिला और अल्लाह को मालूम है कब तक छुटकारा मिलेगा। लेकिन अब हमारा किरदार क्या होना चाहिए? हमारा किरदार ये होना चाहिए कि इन चीज़ों को हम अल्लाह की तरफ से अपने लिए निशानी, अपने लिए तंबीह का सामान समझते हुए इससे हम अपनी इस्लाह की कोशिश करें और इस पर जज़ा फज़ा ना करें। रोना, चिल्लाना, गिड़गिड़ाना, मुसीबत लोगों के सामने इसको बयान कर नहीं, बल्कि अल्लाह की तरफ से इसको मानते हुए सब्र करना। वबशिरिस साबिरीन। क्यों अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी यानी इसी चंद बातों के जिक्र करने के बाद वबशिरिस साबिरीन का लफ्ज का कलिमा यहाँ पर नाजिल फरमाया कि इस तरह की परेशानियों और मशाकिल और मुसीबतों और वबाओं के मुकाबले में मुसलमानों का, ईमान वालों का किरदार यह होना चाहिए कि वो लोग इन आजमाइशों पर सब्र करें ताकि कामयाब हों, और जो सब्र करेंगे उनको कामयाबी की बशारत देने की बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ फरमाया वबशिरिस साबिरीन الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون। जो लोग कि जब उनको कोई भी मुसीबतन देखे यहां फरमाया कोई भी मुसीबत जब उनके ऊपर आती है, कोरोना वायरस नहीं, कोई भी मुसीबत, इससे पहले कितनी बीमारियां आती थी, ताउन की बीमारी, हत्ता कि सहाबे किराम के जमाने में कितनी मशहूर चीज है, कोई भी मुसीबत आए तो क्या कहते हो? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। न जज़ा न फज़ा, सब्र अल्लाह के लिए, समझ गए? तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन का इनाम क्या है ऐसे बंदों के लिए? उलाइका अलैहिम सलावातु मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। इस तरह के हादसात में जो बंदे सब्र करते हैं अल्लाह के लिए, जो बंदे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ते हैं, तो वही बंदे ऐसे हैं जो कामयाब होने वाले हैं, वही बंदे ऐसे हैं जिन पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत और सलवात नाजिल होती है, और यही लोग हिदायत याब लोग हैं। यानी इस तरह के मवाकिफ में हिदायत का रास्ता क्या है? कि इस पर सब्र किया जाए, इसको अपने लिए नसीहत का सामान समझा जाए, यही लोग हिदायत याब हैं, और इन्हीं लोगों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत और अल्लाह रब्बुल आलमीन का इनाम होने वाला है। एक और आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया मा असाबक मिन हसनतिन फमिन अल्लाह। ये बंदे का अदब है अल्लाह के सामने कि अगर कोई इनाम मिले तो ये कहे कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से इनाम है हमारे ऊपर। और क्या है? वमा असाबक मिन सैयअतिन फमिन नफ्सिक। याद रखो कि तुमको अगर कोई मुसीबत लाहिक होती है तो ये तुम्हारे अपने बद आमालियों के नतीजे में तुम्हारी तुम ही उसके सबब हो। अब इतनी बातें जब वाज़े हो गई तो हमें इस चाहे कोरोना वायरस हो और चाहे इस तरह की कोई और बात हो, कोई और बीमारी हो, कोई और हादसा हो, हमको किस एंगल से इसको सोचना चाहिए, इसको लेना चाहिए कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है, हमारे बद आमालियों के नतीजे में है, हमको इसे देखकर होश में आ जाना चाहिए, अपनी इस्लाह करनी चाहिए, इस पर जज़ा फज़ा हमको नहीं करना चाहिए, इस पर सब्र करना चाहिए और अल्लाह की तरफ दौड़ लगानी चाहिए, अल्लाह की तरफ भागना चाहिए, अल्लाह से करीब तर होने की कोशिश करनी चाहिए, जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद इरशाद फरमाया फ़फ़िर्रू इलल्लाहि इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि तुम लोग, मैं अल्लाह की तरफ से खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ। किस चीज़ से डराते थे? अंबियाए कराम बशीर और नज़ीर दोनों होते थे, ठीक है, बशीर बशारत के सिलसिले में कि अगर आप लोग ईमान ले आओगे, अमल सालेह करोगे तो आपको जन्नत की खुशखबरी है,
और अगर आप लोग कुफर पर बाकी रहोगे, शिर्क पर बाकी रहोगे, बदामालियाँ करते रहोगे, अल्लाह की मासियत का इर्तिकाब करते रहोगे, तो तुम्हारे लिए दर्दनाक अजाब है। यही डराने की चीज़ है। और अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तो अब कोई नबी आने वाला नहीं है ना, तो डराने का काम और बशारत देने का काम किन पर है यह जिम्मेदारी? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिसों पर है, तुल्लाबुल इल्म पर है, जो अल्लाह के दीन का इल्म हासिल करते हैं वो अल्लाह की तरफ से अल्लाह के नबी की वरासत की जिम्मेदारी को महसूस करते हुए अल्लाह के बंदों को वो बशारत और नजारत का काम करेंगे। और इस तरह के हादसात रोनुमा करके अल्लाह रब्बुल आलमीन सब बंदों को ये वार्निंग दे रहा है और देता है कि सब लोग इन बशारत और नजारत का जो अमल है, जो आपको अल्लाह के बाज बंदे डरा रहे हैं कि लोगों बदामालियों से बाज आ जाओ, बदअकीदगियों से बाज आ जाओ, कुफ्र छोड़ दो, शिर्क छोड़ दो, अल्लाह की हिदायत के रास्ते को इख्तियार कर लो, सिरात मुस्तकीम को इख्तियार कर लो, तौहीद को इख्तियार कर लो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और नबी के तरीक़े को इख्तियार कर लो, इस रास्ते पर आ जाओ, ये हिदायत का रास्ता है, नहीं तो फिर अल्लाह ये छोटा अजाब है जो दुनिया में आया है, इससे बड़े अजाब के लिए फिर तैयार हो जाओ। तो इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, यानी हम मुसलमानों का जो अकीदा होना चाहिए इस तरह के वाकयात में कि ये अल्लाह की तकदीर के अंदर शामिल है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो हिकमत और मशीयत इस तरह के वाकयात रोनुमा करने से के पीछे है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको डराना चाहता है कि हम ख्वाब गफलत से बेदार हो जाएं, अल्लाह की तरफ रुजू करें, अल्लाह की तरफ हम दौड़ पड़ें, अल्लाह की तरफ भाग पड़ें और अल्लाह रब्बुल आलमीन से सच्ची तौबा करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, यानी सुभान अल्लाह, ये आयत जब भी मैं पढ़ता हूँ, कुल या इबादी الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत की उम्मीद से कभी बंदे को यानी ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। यहाँ पर सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन कितने प्यार से, कितना प्यार है इस खिताब के अंदर मेरे भाई और दोस्तों, जो अरबी का खिताब समझ सकते हैं वो इसको समझ सकते हैं। قل يا عبادي الذين اسرفوا, ऐ जालिमों नहीं कहा, ऐ गुनहगारों नहीं कहा, ऐ बदतमीजों नहीं कहा, ऐ बदअमलों नहीं कहा, क्या कहा? ऐ वो मेरे बंदो जिन्होंने अपने नफ्सों पे जुल्म किया है, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो। क्यों क्यों? आयत का खातिमा है इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ, कि अल्लाह सारे गुनाहों को अल्लाह माफ़ फरमा देता है। कोई भी गुनाह ऐसा नहीं है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मग़फ़िरत के दायरे से बाहर हो। ज़रूरत किस बात की है कि हम अल्लाह की तरफ रुजू करें। कुफ्र से बड़ा गुनाह कुछ हो सकता, लेकिन एक काफिर बंदा जब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही देकर इस्लाम की इस इमारत के दरवाजे को खटखटाता है, तो कोई भी इस दरवाजे पर ताला नहीं लगा सकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत का दरवाजा हमेशा हर बंदे के सामने खुला हुआ रहता है। तो इसलिए हमें अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ, और बाज़ अहादीस के अंदर जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर बंदा तुम आएगा हमारे पास, अगर ज़मीन से लेकर आसमान तक तेरी गुनाहों का ढेर होगा और तू मग़फ़िरत तलब करेगा, तो ये पूरे ढेर को मैं कल अदम कर दूंगा, मिटा दूंगा, तेरे नामे अमाल से ख़त्म कर दूंगा, वला उबाली, और मेरे लिए कोई यानी परवाह की बात नहीं होगी, मुझे ये नहीं कि ये गुनाह कितना ज्यादा है, मैं क्यों इसको माफ करूं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हमें ऐसे अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद होना चाहिए
ना उम्मीद होना चाहिए और ना किसी को ना उम्मीद करना चाहिए। लेकिन हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने इतना दिलेर भी नहीं होना चाहिए कि कुछ भी आए हमारे कान पे जूं तक ना रहेंगे। निशानियां बहुत सारे लोग कह सकते हैं कि शेख ये तो अजाब है, इसको आप अल्लाह की निशानी कैसे कह सकते हैं? कह सकते हैं कि नहीं, एतराज हो सकता है, ये अल्लाह की निशानियां कैसे हो सकती हैं, ये तो अल्लाह का अजाब है। मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह की निशानियों में अल्लाह का अजाब भी शामिल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम को हमने 9 निशानियां दी थी। कितनी? 9 निशानियां। और इंशाअल्लाह आइंदा जब भी मेरा दर्स अगला हफ्ता या उसके बाद का हफ्ता जो होगा इंशाअल्लाह, तो मैं इसी तनाजुर में, ताकि आप समझें कि अल्लाह की निशानियां क्या वाकई सिर्फ शक कमर जैसी चीजें होती है अल्लाह की निशानी, या कि अजाब भी अल्लाह की निशानी होती है। मूसा अलैहिस्सलाम को यकीनन आसा भी दिया गया, हाथ रोशन होने का अमल भी आपको निशानी के तौर पर दिया गया, लेकिन उसी के साथ साथ उनको खून की और मेढक की और क्या क्या निशानियां, इंशाअल्लाह आइंदा दर्स में 9 निशानियों के बारे में, उसमें बहुत सारी चीजें बनु इसराइल के लिए अजाब थी और अल्लाह ने उसको क्या नाम दिया है? निशानी का नाम दिया। क्यों वो निशानी क्यों देते थे? सरकश कौम थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी कुदरत के आगे उनको घुटना टेकने पे मजबूर करके ये बताना चाहता था कि ये नबी मेरे हैं, ये नबी मेरे हैं, देखो तुम्हारा कोई बस नहीं चलता है जब मेरी तरफ से कोई निशानी आ जाती है, कोई अजाब आ जाता है, तुम नजात हासिल नहीं कर सकते जब तक कि मैं नहीं चाहूंगा, तो तुम मेरे नबी के हाथ पर ईमान ले आओ। समझ गए? तो हमें भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की निशानियों से डरना चाहिए और अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि परवरदिगार हमें अपने दीन के सिलसिले में सही समझ अता फरमाए, सिरात मुस्तकीम इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए और इसी पर हमको इस्तिकामत अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हम जब भी इस दुनिया से रुखसत हों, ईमान के साथ अमल सालेह के साथ रुखसत हों। वआखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही अजमईन। وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشادِ.